तो समझो आप प्रकृति से होकर परमात्मा की ओर बढ़ रहे हो। हमारे लिए परमात्मा के निकट करीब जाने का जो माध्यम है वो एकमात्र प्रकृति है। हम बिना प्रकृति के कुछ नहीं कर सकते। ये प्रकृति का ही विकार, प्रकृति का ही निर्माण सृष्टि है। और मैं आपको देख रहा हूँ, आप मुझे देख रहे हो, सुन हम रहे हैं, तो हम सब जिस शरीर में बैठे हुए ये प्रकृति का ही विकार है, प्रकृति से ही भगवान ने बनाया है। तो भगवान ने हमें प्रकृति से जोड़ा है। अब प्रकृति में हम जब विश्लेषण करेंगे, प्रकृति में उतरेंगे, प्रकृति की भावना को और प्रकृति के संकेतों को समझेंगे, तो हम परमात्मा की ओर निरंतर उन्मुख होते चले जाएंगे, परमात्मा में गहरे प्रवेश करते जाएंगे। ये जो सृष्टि की व्यवस्था है, ये जो सृष्टि की व्यवस्था है, इस व्यवस्था के पीछे जो रहस्य छिपा हुआ है, जब उस रहस्य से बुद्धि जुड़ेगी तो निरंतर आपकी आत्मा को अपनी ओर आकर्षित करेगी और खींचती चली जाएगी। और जिन चीजों पर हम वर्तमान जीवन जी रहे हैं, इन चीजों के सारे उत्तर उन रहस्यों में छिपे हुए आपको मिलते चले जाएंगे। और उन रहस्यों को उद्घाटित करने वाली समाधि है, एकाग्रता है, गहराई से मंथन है, गहराई से अपना ही प्रकृति के साथ में जुड़ा हुआ चिंतन है। इसलिए प्रकृति के साथ में पवित्रता से संबंध बनाए, प्रकृति के साथ में पवित्र भाव से जुड़े। और वो कहना क्या चाह रही है, जरा ये उसके निकट बैठकर सुने और समझे। अब कल हमारे पास में आया है तो वो क्या कह रहा है कि मैं तुम्हारा प्राण हूं, मैं तुम्हारे जीवन की रक्षा करने आया हूं और उसी के लिए बना हूं। अब ये भाव आपके भीतर जाते ही प्रकृति से प्रेम होगा, आपको फल से प्रेम होगा। और इस प्रेम के पैदा होते ही इस फल के बनाने वाले के प्रति आपके भीतर श्रद्धा पैदा होगी। क्योंकि जो आप सत्य के निकट जाएंगे, तो आपके हृदय में श्रद्धा के फव्वारे छूटेंगे। जब तक सत्य से दूर रहेंगे तब तक आप में श्रद्धा नहीं आएगी, आप में लज्जा नहीं आएगी। लज्जा का मतलब संकोच, सरलता, आर्जव, गीलापन, भीगापन, स्नेह में एकदम लिपटा हुआ जीवन, वो तभी आएगा जब आपके अंदर श्रद्धा अवतरित होगी। और बिना श्रद्धा, बिना सत्य के नहीं आएगी। और सत्य आपके सामने तभी आएगा जब आप प्रकृति का विश्लेषण करेंगे, उसको पढ़ेंगे, वो क्या करना चाह रही है, उसका प्रयोजन क्या है, वो किस लिए बनाई गई है, वो नए नए आकारों में ये प्रकृति किस लिए ढाली गई है, ये नए नए फल, नए नए पत्ते, नए नए इनके गुण, नए नए इन औषधियों के अंदर नई नई शक्तियां, ये सब क्या है। तो ये विविधता का जो दर्शन है, ये दर्शन आपके अंदर तत्व दर्शन पैदा करेगा। इसलिए मेरा कहना है कि परमात्मा से जुड़ना है, प्रकृति से प्रेम शुरू करें, प्रकृति के निकट रहे। आज के इंसान की प्रकृति, आज के इंसान का प्रेम प्रकृति में नहीं है, प्रकृति से नहीं जुड़ा हुआ। आप सुबह से शाम तक के अपने समय का विश्लेषण करके देखें कि आप प्रकृति से कितना जुड़े। आप फोन में जा रहे हैं तो फोन में जो चीजें देख रहे हैं, उन चीजों में भी प्रकृति छिपी हुई है। प्रकृति ने का वस्त्र ओढ़े बिना कोई भी चीज आपके सामने आ नहीं सकती, कोई भी चीज दृष्टिगोचर हो ही नहीं सकती, कोई भी चीज दिखाई दे ही नहीं सकती। जब तक प्रकृति मूर्ताकार नहीं हो जाती तब तक कोई चीज दिखाई नहीं देती। लेकिन क्या हम उसको देख करके ऐसा विश्लेषण करते हैं, या उसे देख करके हमारे मन में कैसे विचार आते हैं। आपने किसी खूबसूरत इंसान का
फोटो देखा, उस फोटो को देख करके आप क्या सोचते हैं? ये जो सोचते हैं यही आपका अंतर्दर्शन है। आपके संस्कार में क्या छिपा हुआ है? सुगंध है या गंध है? ज्ञान है या अज्ञान है? विकार है, प्रदूषण है या पवित्रता है? उसका पता आपके भावों के द्वारा आपको लग जाएगा, क्योंकि कार्य बिना कारण के कभी नहीं होता। बबूल का बीज बोएंगे तो आम नहीं आएंगे। तो कार्य उसके कारण की ओर इशारा करता है कि मेरा निर्माण मेरे बीजों ने किया है। और यदि बुरे भाव आते हैं, यदि फालतू भाव आते हैं, यदि ऐसी चीजों में हम डूबे हुए हैं जिनसे हमारे अंदर तनाव भी पैदा हो रहा है, तो समझिएगा कि उस तनाव का जो बीज है उसमें दुर्गंध भरी हुई है, उसमें सुगंध नहीं, उसमें सात्विकता नहीं, उसमें पवित्रता नहीं है, उसमें अध्यात्म नहीं, उसमें आत्मा नहीं, उसमें परमात्मा नहीं, उसमें प्रकृति के प्रति पवित्र दृष्टिकोण नहीं है। इसलिए मेरा आपसे ये कहना है कि प्रकृति से आप जुड़े। प्रकृति से जुड़े बिना परमात्मा से जुड़ना संभव नहीं है। इसलिए ऋषि मुनि बचपन का काल जब बिताते थे विद्या अध्ययन में, तब भी गुरु के गुरुकुल में जाते थे। तो सारे गुरुकुल आरण्य में हुआ करते थे। गांव के बाहर, नगर के बाहर जो बगीचे हुआ करते थे, जो जंगल हुआ करते थे, उन्हीं के अंदर गुरुकुल होते थे। जहाँ नदियां बह रही हो, जहाँ पेड़ पौधे बहुत हो, जहाँ आसपास खिले हुए फूल हो, जहाँ रंभाती गौओं के लिए नाना भांति की औषधियां खाने पीने के लिए हो, और उन औषधियों के खाने पीने से उनके शरीर से, उनके अंदर से जो दूध निकलता है, उस दूध से इन ब्रह्मचारी, इन विद्यार्थियों के मस्तिष्क में मेधा, बुद्धि और तेज पैदा हो, जिससे वो इस संसार का, इस प्रकृति का, इस जीवन का, इस ब्रह्मांड का विश्लेषण करके उस परम सत्ता परमात्मा को जान सकते हो, उसे पा सकते हो। इसलिए पहला जो जीवन का आरंभिक निर्माण है वो भी प्रकृति के आंगन में, प्रकृति की गोद में ही उत्पन्न हुआ करता था। इसलिए ऋषि मुनि अपने विद्यालयों को, स्कूलों को, गुरुकुलों को हमेशा प्रकृति के आजू बाजू ही रखते थे। और वहां से जैसे ही विद्यार्थियों का निर्माण होता था, फिर उन्हें गृहस्थ में भेजते थे कि तुमने जो पाठ पढ़ा है अब तक, इस पाठ को गृहस्थ में जाकर चरितार्थ करो, इसको जियो। और इसको जीना केवल वासना में डूबना नहीं है, भोग विलास में व्यतीत नहीं करना है, नहीं, इसे एक दर्शन बनाना और इसे पढ़ना, इसे समझना कि आखिर ये है क्या, और इसे जान करके विवेक पूर्वक इसका सदुपयोग करना। और बाद में इससे ऊपर उठकर जब 55 के निकट आ जाए, 50 से ऊपर आ जाए, तो उसके बाद में फिर जो पढ़ा है, पढ़े के अनुसार जो जीवन गृहस्थ में जिया है, उन अनुभवों को लेकर आरण्य में जाना, गुरुकुलों में अध्यापक बनना, और अध्यापक बनाकर उन अनुभवों से वहां नए आने वाले विद्यार्थियों को सींचना, उनको पढ़ाना, और उन्हें अपने ज्ञान से और ज्ञान के अनुरूप जो जीवन जीकर और जो पके हुए अनुभव प्राप्त किए हैं, उन अनुभवों से उन विद्यार्थियों का मार्गदर्शन करना, उनके जीवन का निर्माण करना। और जब उनका निर्माण करते हुए, अपने खोए पाए का हिसाब किताब लगाते हुए और अपना निर्माण करते हुए, जब तुम्हारे भीतर आत्मा ज्योति प्रकाश हो जाए, जब तुम्हारे भीतर अपनी आत्मा की पहचान जाग जाए और परमात्मा से मुलाकात हो जाए, उसके बाद में फिर अग्नि का रूप ले लेना, वस्त्र बदल लेना, सन्यासी हो जाना, और जो मिला है उसे परिव्राजक होकर सारी दुनिया में बांटना, और वृक्षों के कंदमूल खाना। तो ये प्रकृति से जुड़ने पर ही सब कुछ प्राप्त होता है। इस बात को ध्यान रखें। प्रकृति का एक रूप हमारा शरीर है,
पांच भौतिक शरीर है। प्रकृति मूल तत्व को कहते हैं, और मूल तत्व के ही आपस में सत्व रज और तम के आपस में मिलने से उसके जो क्रमशः जो विकार हैं, उन्हीं विकारों के विकार ये सारे संसार की चीजें हैं, ये वस्तुएं हैं, और हम सबके शरीर हैं। हम जो एक दूसरे को देख रहे हैं, ये वास्तव में हम नहीं है जो अलग अलग शक्लें हैं, हम तो एक जैसे हैं। हम सब स्वरूपतः एक जैसे हैं, अलग अलग नहीं है। हम स्वरूपतः आत्माएं सब एक जैसे चेतन हैं, और हमारी अनुभूति भी हमें एक जैसी ही होगी। अपनी अनुभूति करने के बाद में उस अनुभूति के एंगल से, उस अनुभूति के पैमाने पर मैं आपको समझ सकता हूँ, जान सकता हूँ कि आप कैसे हैं। भले आपका अनुभव मैं नहीं कर सकता क्योंकि आप मेरे से भिन्न हैं। इसलिए बैठो, चिंतन करो और प्रकृति में घुसो और प्रकृति से बात करो और अपने आप से संवाद करो कि मैं शरीर हूं या शरीर से भिन्न हूं। ये चीज, ये रहस्य और ये साधना, ये भक्ति का मार्ग है, और इसमें जो डूबोगे तुम ही रतन हासिल होगे। और ऐसे रतन होंगे कि आप संसार रूपी राग द्वेष काम क्रोध मोह लोभ छल कपट तमाम प्रकार के दूषणों से भरे इस संसार रूपी कीचड़ में भी कमल की तरह अलिप्त रहना अपने आप अपने स्वभाव में अनुभव करने लगोगे। ये अनुभव, ये फीलिंग निरंतर आपके अंदर बनने लगेगी। लेकिन कब? जब इस प्रकार से एक चिंतन की धारा को अपने मन में, अपने हृदय में, अपनी बुद्धि में, अपने मस्तिष्क में, अपने अंतःकरण में जब आप जन्म दोगे, उसे प्रभावित कर दोगे, तब जाकर ये संभव है। तो आइए, जिस विधाता ने इतनी सुंदर इस प्रकृति का निर्माण किया है, जिस परमेश्वर ने इतना सुंदर इस जगत को सजाया है, रचाया है, बनाया है, ठीक है, और सारे जगत की वस्तुओं से जो उसके इशारे हो रहे हैं, उन इशारों को हम समझने के लिए इस गायत्री मंत्र के शेष भाग का चिंतन करते हैं। क्योंकि इशारों की भाषा को समझना जीवन में बहुत जरूरी है। मुलाकात तभी संभव है भगवान से जब इस प्रकृति में जो उसने इशारे किए हैं, उन इशारों को आप समझ जाएंगे। मैं आपको इशारा कर रहा हूं, ये इशारा किस बात का सूचक है? मैं आपको बुला रहा हूं। ये बुलाने के पीछे क्या है? मेरी इच्छा है आपको बुलाने की। और ये इच्छा को जन्म देने वाला कौन है? इस शरीर में भीतर जो बैठा है, इस शरीर में जो भीतर आत्मा बैठा है, वो इच्छा कर रहा है कि आपको मैं निकट लाऊं, और इसके लिए प्रकृति से इशारा कर रहा हूं, मेरी ओर आ जाओ, मेरी ओर आ जाओ। परमात्मा भी इस प्रकृति से इशारा कर रहा, आ जाओ मेरी ओर आ जाओ, ठीक है। इस प्रकृति की ओर में पीछे छिपा हुआ है, दिखाई नहीं दे रहा। जैसे मैं आपको दिखाई नहीं दे रहा, इशारे करते हैं वो, आप दिखाई नहीं देते दूसरों को इशारा करते हुए, आपका शरीर दिखाई देता है। प्रकृति का विकार, ये शरीर पंचभौतिक दिखाई ये शरीर दिखाई देता है, उंगलियां दिखाई दे रही, आंखें दिखाई दे रही हैं, ये इशारे दिखाई देते हैं। ऐसे ही परमात्मा का शरीर, ये संसार है, इसमें जो इशारे हैं, उन इशारों को पढ़ना है, उन इशारों को समझना है, उनमें गोते लगाने हैं, उनको मथना है। और फिर देखो मथने से क्या निकलता है। जितना मथोगे उतना ही मक्खन निकलेगा, और उस मक्खन को और गर्म करोगे, और उस पर साधना करोगे, और उस पर तप करोगे, और उस पर परिश्रम मेहनत करोगे, और उसका मनन चिंतन निधिध्यासन करोगे, उसके बाद में वही मक्खन घृत बन जाएगा। न कभी सड़ेगा, न कभी दुर्गंध आएगी। जितना पुराना होगा उतनी ही उसकी दिव्यता, उसकी गुणवत्ता और बढ़ जाएगी। ये घृत ज्ञान है, ये घृत मैदा है, ये घृत हमारी प्रज्ञा है, ये घृत ऋतंबरा है। ये घृत ही इस संसार में रहते हुए इस संसार से ऊपर उठाती है, इस आत्मा को परमात्मा से मिलाती है। इसलिए
प्रकृति के इशारों को पढ़ना है। उसके इशारों को पढ़े बिना जीवन के अंदर साधना का दीपक नहीं जलेगा। उसके इशारों को समझे बिना जीवन के अंदर परमात्मा की दिशा में, परमात्मा के पथ पर कदम नहीं चलेगा। तो आइए गायत्री मंत्र हम शुरू करते हैं। गायत्री मंत्र के पूर्व जो परमात्मा का नाम ओम था, और ओम के बाद में जो महाव्याहृतियां भूर्भुवः स्वः थी, उनका हमने गहनता से पिछली बैठकों में चिंतन किया। अब गायत्री मंत्र पर विचार करते हैं। गायत्री मंत्र अर्थात तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ये गायत्री मंत्र। तत् जो शब्द है, अब ओम तो हमारी परंपरा है, ओम तो हमारी संस्कृति है, ओम तो ईश्वर का आदेश है, ओम एक विज्ञान है, और उस विज्ञान को समझने से बुद्धि उस विज्ञान का अनुकरण करती है। बुद्धि उस भाव से उस विज्ञान के को जान करके उस भाव से युक्त हो जाती है। जैसे मान लो आपने किसी यंत्र को जान लिया, आप टीवी को, कंप्यूटर को पूरा जानते हैं कि उसका कौन सा पुर्जा क्या काम करता है, ठीक है, तो आप टीवी को देखते ही उसके अंदर का क्या विज्ञान है जो उसमें चित्र बना रहा है तरंगों से, उसे समझेंगे कि नहीं आएगा, आपके अंदर भाव आएगा कि नहीं आएगा। तो ओम भी एक ऐसा सूत्र है, एक ऐसा संकेत है कि उस ओम के विज्ञान को जानते ही साधक के मन में संपूर्ण ब्रह्मांड का निर्माता, संपूर्ण ब्रह्मांड के व्यवस्था के सूत्रों को संभालने वाला संचालक, उस नियंता का भाव आ जाता है और उसकी बुद्धि में कृतज्ञता उमड़ पड़ती है। तो श्रद्धा और भावना और प्रेम से वो भर जाता है। और मैं एक बात कहूं, आप जितना परमात्मा के प्रति प्रेम में अपने आप को अनुभव करेंगे, ध्यान रखना आपका दिमाग उतना ठंडा और उतना शांत रहेगा, उतना अपने आप को शांति में अनुभव करेंगे। आप जितना भगवान की भक्ति में अपने आप को अनुभव करें, उतने शांत होंगे। और शांत दिमाग बहुत तीव्रता से चलता है। शांत दिमाग एक ही विषय पर बहुत अच्छी तरह चलता है। दिमाग, मन जितना शांत होगा, अर्थात उसकी सारी ऊर्जा एक दिशा में जब लगेगी, मन की सारी शक्तियां जब एक ही विषय पर काम करेगी, तो वो तीव्रता से उसका विश्लेषण करता हुआ उसकी गहराई में, जड़ों में पहुंच जाता है। और जब मन के पास में बोझ हो, एक नहीं 1000 समस्याएं हो, तब मन व्यतीत होता है। जैसे मान लो एक शेर के 100 कुत्ते पीछे लगे हुए हो, एक पीछे से, दूसरा आगे से, दूसरा इधर से। मुझे एक बात बताओ, वो जीत पाएगा? 100 भेड़िए मिलकर एक शेर का शिकार कर जाते हैं। माना कि वो जंगल का राजा है, लेकिन फिर भी मारा जाता है। मन माना कि इसकी शक्ति बहुत महान है, अद्भुत है, लेकिन ये बहुत सारे विषयों का तूफान जब इसके ऊपर मंडराता है, तो ये मारा जाता है बेचारा। वो इधर जाए, इधर जाए, इधर जाए, इधर जाए, वो कौन से विषय का विश्लेषण करें, उसके लिए बड़ी मुसीबत हो जाती है। इसलिए वो किधर का भी नहीं रहता, और जो किधर का भी नहीं रहता, वो कुछ भी आपके लिए खोज कर नहीं दे पाता। वो आपके लिए कुछ भी खोज कर नहीं दे पाता। इसलिए बात की बात ये है कि मन जितना एकाग्रचित होगा, उतना ही वो विषयों के, तथ्यों की गहराई में तीव्रता से जाएगा, और उनके परिणाम बहुत शीघ्र निकाल करके आपके सम्मुख रख देगा। इसके लिए बहुत जरूरी है कि हमारा दिमाग शांत हो, मन शांत हो, और मन में शांति आएगी भगवान से जुड़ने, भगवान की प्रतिभा को देखने से, भगवान की कृपा को, भगवान के सामर्थ्य का चिंतन करने से मन शांत हो जाएगा। और वो सामर्थ्य का पता लगेगा ओम के भीतर के विज्ञान को जानने से। तो जैसे ही ओम करेंगे आप,
इसलिए हमारी परंपरा ने कहा, ऋषि मुनियों ने कहा, वो महान साइंटिस्ट, महान वैज्ञानिक थे। आज के वैज्ञानिक तो शरीर की चीर-फाड़ करके देखते हैं ना कि इसमें क्या क्या है। वो इतने दिव्य महापुरुष थे कि समाधि के अंदर पूरे शरीर की रचना क्या है उसे जान लेते थे। इसलिए पतंजलि महाराज ने अपने पातंजलि योग शास्त्र में लिखा, नाभि चक्र काय व्यूह ज्ञानम, बोले नाभि के चक्र में संयम करोगे, वहां समाधि लगाओगे तो बोले काया, ये शरीर की रचना का पूरा ज्ञान हो जाएगा। आपको पता है ना, बच्चा जब माँ के गर्भ से आता है तो माँ के साथ बच्चे के संबंध को रखने वाली, जोड़ने वाली कौन है? वो नाल है बीच में, नाभि वाली। उस नाभि से ही बच्चे का निर्माण होता है, उस नाभि के द्वारा ही बच्चे के शरीर का पोषण होता है। माँ जो जो खाती हैं, जो जो सोचती हैं, जो जो चिंतन करती हैं, जो जो मन में बच्चे के लिए विचार करती हैं, वो सब सूक्ष्म रूप तरंगों के रूप में और अणु के रूप में, सब रसायन के रूप में उस नाभि तंत्र से होकर, उसकी नाड़ियों से होकर, सूक्ष्म सूत्रों से होकर बच्चे के शरीर के एक एक अंग, एक एक भाग, एक एक मांसपेशी, एक एक कोशिका, पूरे शरीर के तंत्र का निर्माण करती है। इसलिए महर्षि पतंजलि क्या करें, ऋषियों की खोज कैसी थी, चीर फाड़ कर नहीं कि उन्हें मनुष्य के शरीर के ऑपरेशन करना है, उसको समझना है तो वो आपसे मेंढक मंगवाएंगे, चलो मेंढकों को काट कर देखते हैं उनके शरीर की रचना कैसी है, इससे हमें उनके शरीर की रचना पड़ेगी। चलो ये आदमी मर गया, इसका पोस्टमार्टम करते हैं, इसके अंदर क्या क्या है उसको देखते हैं, उससे समझते हैं, विद्यार्थियों को सिखाते हैं ना। ऋषियों की बहुत ऊंची सोच थी, बहुत पवित्रता थी, उनका दिमाग बहुत ज्यादा सक्रिय था, उनके सेल्स बहुत ज्यादा सक्रिय थे। इसलिए वो समाधि में बैठ करके पूरे शरीर के विज्ञान का, शरीर की रचना का, शरीर के अंदर छिपी हुई 72,000 नाड़ियों की बात उन्होंने समाधि से बता दी। तो ये जो चीज है, ये है समाधि के द्वारा ही सच्चा विज्ञान का ज्ञान होता है। समाधि के बिना हम दूसरे तरीकों से कितना ही प्रकृति का विश्लेषण करें, ज्ञान नहीं होगा। इसलिए कहा ओम, ओम के साथ सब कुछ जुड़ा हुआ है। इसलिए हमारी संस्कृति ने कहा कि कोई भी काम करो, किसी भी कार्य का शुभारंभ करो, लेकिन उसका शुभारंभ, उसका आरंभ भगवान के, उस विधाता के, उस नियति के, उस निर्माता के, उस जगत पिता जगदीश्वर के, इस जीवन के दाता के, उस सूत्रधार के निज नाम के साथ में कार्य का शुभारंभ करो। उसके बिना गति नहीं, उसके बिना मुक्ति नहीं, उसके बिना मार्ग के अंदर सफलता नहीं मिलेगी, उसके बिना सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए हमारी संस्कृति ने हमें कहा मंत्र कल्याण का सूचक है, तो क्या करें, मंत्र को आरंभ करें, उससे पहले ओम का उच्चारण करें। ओम का उच्चारण करने के बाद में मंत्र का अगला शब्द है तत्। तत् यानी वह परमात्मा, तत् यानी वह, कौन? ओम। तत् यानी वह ओम। वो ओम क्या करता है, तो उसी की सूचना दी, सविता। ओम क्या करता है, ओम क्या करता है, सविता। अरे वही तो सकल जगत की उत्पत्ति करता है। वो जो ओम है, तत् वह ओम सकल जगत की उत्पत्ति करता है। सकल क्या है, जगत क्या है, जो आंखों से दिखाई दे रहा हो सब सकल है। जितनी प्रकृति, जितनी सृष्टि, जितना ये ब्रह्मांड में, जितने लोक में जो जो दृष्टि गोचर हो रहा है, वो सब सकल है। जो जो कानों से सुनाई दे रहा है, जितनी ध्वनियां सुनाई दे रही हैं, जितने कलरव हैं, जितनी आवाजें हैं, जिस प्रकार के ध्वनि हैं, जो प्रकृति में, सृष्टि में कहीं पर भी आपको प्रतिध्वनि दिखाई सुनाई देती है, वो सब की सब सकल है। और उनका निर्माता विधाता परमेश्वर है, वही उनका निर्माता है। मेरी आवाज आपसे नहीं मिलती, मेरे भाई से नहीं मिलती। एक साथ जन्मे हुए दो माँ के बच्चों की एक दूसरे से आवाज नहीं मिलती। कमाल की बात। सकल सब सूरत न मिलना और है, लेकिन आवाज
यहाँ आपके पंचकुला में कितनी जनसंख्या है, कितने लोग हैं, लेकिन फिर भी इतने लोग, इतनी जनसंख्या में, करोड़ों में, अरबों लोगों में, अरबों प्राणियों के अंदर एक प्राणी को दूसरे प्राणी से आवाज नहीं मिलती, एक मनुष्य के दूसरे से। कमाल है सूत्रधार। ये वाणी में जो पृथकता है, भिन्नता है, इसका भी वही निर्माता है। इसलिए कहा सकल क्या है, जो आंखों से दिखाई दे रही है, ये जगत में विविधता है, ये सब सकल है। ये कानों से सुनाई दे रहे हैं समस्त कलरव, ये सब सकल है। और आज शाम को घर जाकर कान में उंगली डालकर के भीतर का नाद सुनना और उसकी संगीत का कितना आनंद आएगा, उसका अनुभव करके देखना, वो भी सकल है। ये हमारा हृदय अंतरिक्ष का प्रतीक है। ये जो विशाल ब्रह्मांड है, भगवान ने इसका सूक्ष्म रूप ये मनुष्य का शरीर बनाया है। जैसी रचना विशाल ब्रह्मांड में है, वैसी ही रचना मनुष्य के शरीर की है। तो जो इसमें भीतर जाओगे, क्यों मानो आप ब्रह्मांड में भीतर उतर रहे हो। इस शरीर को जो समझोगे, मानो आप ब्रह्मांड को समझते जा रहे हो। बड़ा अद्भुत रहस्य है, बड़ा गजब का विज्ञान है। आप जितना गहराई में जाएंगे, उतने ही चौंकते जाएंगे, उतने ही आप आश्चर्यचकित होंगे, उतना ही आपका हृदय परमात्मा के प्रति नतमस्तक होगा और बार बार आप वह कहोगे कि वह प्रभु, आपके सामने मेरा अभिमान कुछ भी नहीं है, किसी तिनके के समान भी नहीं है। मेरा अस्तित्व, मेरी काबिलियत, अरे विधाता तुम्हारी कृपा है, नहीं तो तुम्हारी कृपा के बिना तो मैं कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। कानों से जो सुनाई दे रहा है सब सकल है। नाक से जितनी भी सुगंधें सूंघने में आ रही हैं सब सकल है। गंधे जितने भी आ रही हैं सब सकल है। रसना से, जीवा से जितने भी रस चखे जाते हैं, जितने भी पदार्थों को खाकर उनका स्वाद लिया जाता है, वो सारे पदार्थ, वो सारी औषधियां, वनस्पतियां, वो सारी फल सब्जियां, वो सारे खाए पे पदार्थ, सब कुछ सकल है। और फिर आगे कहा तो सच जो भी कुछ स्पर्श होता है वो सब सकल है, वो सब सकल है। और हाथों के संयोग और वियोग से दुनिया में आप जो भी यंत्र उपकरण बनाते हैं वो सब सकल है। पैरों से नापते हैं आप, वो सारे की सारी पृथ्वी, चाहे आप हवाई जहाज से यात्रा करते हैं, सब सकल है। मन के मनन में आने वाली सब प्रकृति सकल है। बुद्धि के निर्णय में आने वाले सब पदार्थ सकल है। और शरीर के द्वारा, इंद्रियों के द्वारा, मन बुद्धि चित्त अहंकार के द्वारा आत्मा के अनुभव में आने वाला ये सारा जगत, ये सारा विश्व, सारा ब्रह्मांड सकल है। और कहा जो सकल है वो जगत है, जो जगत है वो चल रहा है, वो चल रहा है। संसार में एक भी ऐसी कोई चीज नहीं जो स्थिर हो, जो रुकी हुई हो, जो ठहरी हुई। चीजें दिखाई तो दे रही है ठहरी हुई। देखो ये आसन यहाँ तक ठहरा हुआ दिखाई दे रहा है, आप यहाँ बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आप बैठे हैं, लेकिन आपकी आयु जा रही है, आपके शरीर में परिणाम हो रहा है। वो जो मटका खरीद के लाए थे आप 2 साल पहले, साल भर पहले, उसके एक एक कण में हर क्षण बदलाव आ रहा है। और वही मटका एक दिन बिखर जाएगा ठीकरियों में, और फिर वो भी कणों में, कंकरों में बदल जाएगा। और वही माटी पहले जैसी थी, फिर मटका बन गई, और फिर ठीकरियों में चली गई, फिर कंकरों में चली गई, और उसके बाद में फिर माटी में माटी हो जाएगी। निरंतर सारी सृष्टि की हर वस्तु में बदलाव हो रहा है। यहाँ कुछ भी स्थिर नहीं है, कोई भी स्थिर नहीं और कोई भी ठहरा हुआ नहीं है, सब चलायमान है। इसलिए कहा जो सकल है वो सब जगत है, वो सब गतिशील है, कोई भी नहीं ठहरा हुआ, सब चल रहा है। फिर आगे बढ़कर कहा जो सकल है वो जगत है। और फिर कहा भगवान ने सविता शब्द का अर्थ करते हुए महर्षि ने कहा, वो कहते हैं कि वह परमात्मा समस्त ऐश्वर्यों का दाता है। हमारे जीवन में, हमारे पास में जो भी ऐश्वर्य है, जो भी प्रतिभा है,
जो भी योग्यता है, जो भी मान सम्मान है, जो भी प्रतिष्ठा है, वो सारा का सारा ऐश्वर्य, वो सारा का सारा सम्मान, वो सारी की सारी ख्याति, वो सारी की सारी कीर्ति, वो सारा का सारा हमारा यश, सब कुछ भगवान का दिया हुआ है। उसके दिए बिना हम कुछ भी नहीं पा सकते, कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। हमारी प्रतिभा हमारी बुद्धि की देन है, और ये बुद्धि उस भगवान, उस निर्माता की कृपा है, उसका निर्माण है, उसकी कला है, उसकी कुशलता है, उसकी रचना है, उसके सामर्थ्य का एक प्रदर्शन है, एक दर्शन। हमारे जीवन में जो भी कुछ है वो उस भगवान का दिया हुआ है, उसकी महिमा है, उसका बनाया हुआ है। इसलिए कहा, हे प्राणी, हे मनुष्य, तेरा जो ऐश्वर्य है वो सारा ऐश्वर्य उस भगवान का दिया हुआ है। इसलिए कहा, सकल जगत की उत्पत्ति करता और समग्र ऐश्वर्यों का दाता वह परमेश्वर है, वह परमेश्वर है। अब जब इतना गहराई से जब अपने जीवन का विश्लेषण होगा, जब अपने जीवन का चिंतन और मनन होगा, अपने जीवन को इतनी बारीकी से जब पढ़ा जाएगा, समझा जाएगा, इसका अध्ययन किया जाएगा, तो मुझे बताइए, अहंकार, ममकार, अभिमान कहाँ बच पाएगा, कहाँ बच पाएगा? और जो अभिमान जाएगा, क्यों जीवन के अंदर आर्जव आएगा, गीलापन आएगा, सरलता, सादगी आएगी, पवित्रता आएगी, आध्यात्मिकता आएगी। यही अमृत है, यही अमृत की ओर बढ़ना है, यही असत्य से सत्य की ओर पदार्पण है, यही अंधकार से प्रकाश की ओर गति है, सुगति है, यही सुचरित्र है। इसी से जीवन धन्य होता है। फिर कहा, आगे बढ़कर कहा कि ये जो सविता है, ये जो सविता है, सकल जगत की उत्पत्ति करता है, समग्र ऐश्वर्यों का दाता है। बोले क्या करें? सवितुर वरेण्यम, अरे जल्दी करो, इसका वरण करो, इसका वरण कर लो, इससे अपना संबंध बना लो, इससे अपना नाता जोड़ लो, संबंधों को और गहरा करो, ज्यादा इसके संपर्क में रहो, ज्यादा इसके निकट रहो, ज्यादा इससे बतियाओ, ज्यादा इससे जुड़े रहो, इससे पूछो, इससे बात करो। उससे क्या होगा? उससे क्या होगा? इससे ज्यादा जुड़ने से क्या होगा? वरेण्यम, इसके वरण करने से, इसको धारण करने से, इसको दिल में बसाने से, इसको हृदय में बैठाने से, इसको आत्मा से जोड़ने से क्या होगा? जीवन में संध्या, उपासना और भगवान के साथ में भक्ति की धारा से एक मेघ हो जाने से क्या होगा? कहा भर्गः, ये जो परमात्मा का दिव्य तेज है, ये जो उनकी कार्य कुशलता है, ये जो उनकी महिमा और जो महानता है, ये जो संसार रूपी वैभव है भगवान का, बोले ये सारा आपके समझ में आने लगेगा। भर्गः, उस भगवान का दिव्य तेज, उनकी दिव्य रचना, उनकी दिव्य व्यवस्था, उनके सारा ये ब्रह्मांड का ज्ञान वेद में जो बसा हुआ है और प्रकृति के कण कण से जो मुखारविंद होकर बोल रहा है, बोले ये सारा समझ में आने लगेगा। और उससे क्या होगा? भर्गः, जितनी बुराइयां हैं, जितना कलुषित पाप है हृदय में, जितने विकार हैं, ये सारी बुराइयां भर्गः, भस्म हो जाएगी, ये सब भस्म हो जाएगी। और जब ये बुराइयां भस्म हो जाएगी, जब ये दोषों का नाश हो जाएगा, जब अविद्या अंधकार मिट जाएगा, जब अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, काम, क्रोध, मद, लोभ, लालच, सब दुर्गुणों का विनाश हो जाएगा, तो उसके बाद में जीवन में क्या आने वाला है? उसके बाद में जीवन में क्या आएगा? वस्त्र को आपने सर्फ और साबुन से धो दिया तो वस्त्र धवल हो गया, चमक उठा। बर्तन को आपने माटी से और नींबू से मांज दिया तो चमक उठा, चेहरा दिखाने लगा। बोले जैसे ही इस भगवान के विधाता के उस विधि, इस निर्माता का चिंतन करोगे, मनन करोगे, उसके ज्ञान से अपने बुद्धि के अंदर सद्गुणों का विकास करोगे, उससे क्या होगा? बोले सारे पाप तो भस्म होंगे सही, लेकिन इन पापों के ज्यों-ज्यों भस्मीभूत होगा, ज्यों-ज्यों इनका विनाश होगा, त्यों-त्यों आपके अंदर देवत्व आएगा,
देव से जीवन में देवत्व आएगा और वो देवत्व निरंतर बढ़ता चला जाएगा। जो जो भगवान से जुड़ोगे, जो जो उनके निकट होगे, जो जो उनके साथ रहोगे, जितना भगवान से पूछ करके काम करोगे, उतना जीवन में देवत्व का विकास होगा, निरंतर विकसित होता जाएगा। और ये सद्गुणों का संवर्धन ही जीवन के अंदर पवित्रता की स्थापना करता है। इसलिए आगे कहा, बोले फिर क्या करें? ये देवत्व जो आ रहा है, देवत्व की धारा, ये गुणों की धारा, ये ज्ञान विज्ञान की अमृत धारा जो इस मस्तिष्क में, इस ब्रह्मरंध्र में जो ऊपर से बरसती जा रही है, मुझे नहीं पता कि मैं कहां से बोल रहा हूं, ये कहां से भाव विचार आ रहे हैं, ये शब्द कहां से आ रहे हैं, कहां से बुद्धि खोज करके जोड़ करके इन बातों को बाहर निकाल रही है। मुझे नहीं पता ये वाणी में कैसा क्या हो रहा है। मैं यही कह रहा हूं, यही विधाता की योजना है, उसकी व्यवस्था है, उसकी कृपा है, उसका स्नेह है। वो हमारा भला चाहता है, हमारा कल्याण चाहता है। हमें पता नहीं हम कैसे बोल रहे हैं, अंदर कैसे रचना हो रही, कैसे भाव बन रहे हैं, कैसे समझ पा रहे हैं कि क्या बोलना है, क्या सुनना है, सब उसकी कृपा है। इसलिए कहा देवत्व की धारा जो बह रही है, जो भगवान का गुणगान, ये सारे वृक्ष और ये सारी लताएं, ये सारे पत्ते, ये फूल, ये कलियां, ये पक्षीगण कर रहे हैं, बोले क्या करो, इनको पढ़ो, इनको समझो, इनकी भाषा को समझो, वेद की ऋचाओं के अंदर डूबो और उनके अंदर से जो ज्ञान का स्रोत है उसका पान करो और जीवन को उसके द्वारा सिंचित करो और उसे पवित्र बनाओ। इसलिए कहा ये जो देवत्व है, ये जो ज्ञान है, ये जो सद्गुण है, ये जो विज्ञान है, ये जो भाव है, बोले धीमहि इनका ध्यान करो। जितना ध्यान करोगे, जितना विचार करोगे, जितना इनसे जुड़ोगे, जितना इनको अपने ख्याल में, अपने भावनाओं में, अपने भावों में रखोगे, जितना इनके अंदर विचरण करते रहोगे, इन भावों में ही बसे रहोगे, उतना ही क्या होगा? ये ध्यान करने से क्या होगा? धियो यो नः प्रचोदयात्। ये जो धियो है, ये जो विचार है, ये जो बुद्धि है, ये जो स्मृति है, ये जो चित्त है, ये जो संस्कार है, बोले सब पवित्र हो जाएंगे। धियो यो नः, ये विचार, ये बुद्धि पवित्र हो जाएगी और ये पवित्र बुद्धि, पवित्रता का जो महान स्रोत है उसकी ओर निरंतर प्रेरणा करेगी, प्रेरित करेगी कि संसार में, जीवन में जो सबसे पवित्र, महान है, उत्तम है, जिससे बढ़कर कोई प्राप्य वस्तु नहीं है, उसको जल्दी से जल्दी तू प्राप्त कर, उसे जल्दी से जल्दी तू पाले। यही मनुष्य जीवन का लक्ष्य है, यही मनुष्य जीवन का उद्देश्य है। तभी जीवन में साफल्य है, वही जीवन धन्य है। बुद्धि को ये गायत्री मंत्र इस प्रकार से पवित्रता की ओर प्रेरणा करता है, प्रेरित करता है। और ये मंत्र, ये विचार प्रभु जी का है, उस विधाता का, उस परमेश्वर का, उस दया सागर भक्तवत्सल भगवान का, हम सबके पूज्य पिता का, हम सबके पूज्य माँ का, इस संपूर्ण संसार रूपी परिवार के उस अधिपति पिता परमेश्वर का है। इसी का आदेश भगवान मनु ने, और इसी से भगवान की उपासना, साधना और भक्ति हमारे सारे ऋषि मुनि करते हैं, सारे ऋषि मुनि करते हैं। आइए हम भी अपने जीवन से इस मंत्र, महामंत्र, इस गायत्री को जोड़े और अपने जीवन का विकास, संवर्धन, इस जीवन में पवित्रता और परमात्मा से जुड़ाव पैदा करें। तभी हमारे जीवन की साफल्यता है, तभी हमारे जीवन की सफलता है। ये गायत्री मंत्र बड़ा अद्भुत है। आज की इस बैठक में हमने गायत्री मंत्र को पूर्ण किया। इससे ध्यान प्रातःकाल की बैठक में